हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे सोलवेंट कोल्ड सिरप के बारे में। इसका कंपोजिशन पैरासीटामोल 125 mg, फेनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg एंड क्लोरफेनामाइड 2 mg होता है। इसको इपिका लेबोरेटरी द्वारा बनाया जाता है। बात करेंगे इसके यूज के बारे में। इसका यूज बच्चों के सर्दी, खांसी तथा जुकाम में करते हैं, या फिर आपके बच्चों को बुखार आ रहा है, नाक बह रही है, तो आप सोलवेंट कोल्ड सिरप का यूज कर सकते हैं। सोलवेंट कोल्ड सिरप का यूज डॉक्टर की सलाह पर ही किया जाता है।